और अब देखिए बाकी राज्यों की खबरें। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक अफसर से बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ा। मंगलवार को 3 और बच्चों ने गंवाई जान। अब तक राज्य में 20 मासूमों की मौत हुई। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में बड़ा हादसा। बस पर पहाड़ का मलबा गिरने के कारण 16 यात्रियों की मौत, 2 बच्चे सुरक्षित बाहर निकाले गए। बिलासपुर हादसे में एक ही परिवार के 4 लोगों की मौत। 14 घंटे के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा। लैंडस्लाइड का मलबा गिरने के कारण बस के परखच्चे उड़े। बिलासपुर हादसे पर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने दुख जताया। मृतकों के परिवारों के लिए 4-4 लाख की आर्थिक मदद का ऐलान किया। राजस्थान के दूदू में जयपुर अजमेर हाईवे पर बड़ा हादसा। गैस सिलेंडर से भरे हुए ट्रक में धमाके के साथ आग लगी। टैंकर की टक्कर के चलते सैकड़ों सिलेंडर फटे। जयपुर में आइस फैक्ट्री में अमोनिया गैस का रिसाव होने के कारण हड़कंप, लोगों ने भागकर जान बचाई। पाइप लीक होने से गैस निकली। राजस्थान के श्रीमाधोपुर में बड़ा रेल हादसा। गोवंश को बचाने के चक्कर में मालगाड़ी के 38 डिब्बे पटरी से उतरे। ट्रैक पर ट्रेनों की आवाजाही रुकी। कर्नाटक के तुमकुरू में बड़ा हादसा। पिकनिक मनाने गए एक ही परिवार के 6 लोगों के डैम में डूबने से मौत, 2 के शव बरामद, 4 लोगों की तलाश जारी। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर में गौरक्षक पर हमला। चाकू से किए गए हमले में गणेश शेलके बुरी तरह से घायल। कसाई समाज के कुछ लोगों पर आरोप। जुबिन गर्ग की मौत के मामले में नया मोड़। जुबिन के चचेरे भाई और असम पुलिस के डीएसपी संदीपन गर्ग गिरफ्तार। हादसे के वक्त सिंगापुर में थे मौजूद।